निकाली है जैक से, अभी चक्का खोल करके बैरिंग बदलेंगे। जैसे खोल रहे हैं, ये बहुत कैसा रहता है, ये निकाल रहे हैं, फिर इसको खोलेंगे बैरिंग को, तब बैरिंग निकलेगा। और ये बहुत जाम रहता है, इसमें पानी डाल डाल के हथौड़ी से ठोक ठोक करके निकालते हैं, ये पेचकस से फंसा फंसा करके। का है ड्रम, अभी बैरिंग ये उसको खोल रहे हैं। जो अंदर का बोल्ट होता है उसको गोटी पाना से खोलते हैं, क्योंकि उसमें जगह नहीं रहता है रिंग्स खाना या फिर पट्टी पाना के लिए, तो गोटी पाना से खोलते हैं। ये भी ABS सेंटर लगा है, ABS सेंसर, ये अब इसमें नए वाले में लगा रहे हैं। मतलब बैरिंग को कस रहे हैं ये बोल्ट लगा करके। तो इन्हीं बोल्टों पर कसा रहता है, फंसा रहता है, और जो चक्का वाला ये होता है ये इनमें लगता है। जो बैरिंग जो है 4 बोल्ट से जो है टाइट रहता है, ये टाइट कर रहे हैं भैया मिस्त्री कृष्णकांत पटेल जी कुदैली से है, और अगर इनसे संपर्क कर सकते हैं आप। हाँ, वीडियो में नीचे कमेंट बॉक्स पर लिख के बताना, तो हम हाँ बात इनसे करवा देंगे, इनका नंबर भी दे देंगे हम। तो हमारे साथ वीडियो में बने रहें और अंत तक देखिए कि बैरिंग जो है कैसे फिट करके चक्का लगा करके फिर टेस्ट ड्राइव करेंगे कि ठीक जो आवाज़ आ रही थी वो ठीक से अब आ रही है कि नहीं बैरिंग चेंज होने के बाद। इसका ही हो गया स्प्रिंग फिट। ये जो दिख रहा है ये वाला, ये होगा इसका ड्रम फिट हो रहा है। ये ऐसे कर दिए ड्रम फिट, मतलब ड्रम को निकालने में फिर समय लगता है और ठोकना पड़ता है, लगाने में तो आसानी से लग जाता है ड्रम। ये हो गया, इसका चक्का फिट हो रहा है इसे, मतलब बैरिंग जो है बदल चुका है। फिर इसको करेंगे टेस्ट ड्राइव, ताकि फिर देखेंगे कि आवाज़ जो है आ रही है कि नहीं, यानी कि दोनों चक्कों से आवाज़ आती थी, राइट तरफ का लेफ्ट तरफ का पीछे वाले टायरों में। ये हो गया इसका नट टाइट, धीरे ये हो रहा है इसका नट टाइट। तो दोस्तों आपने देखा कि बैरिंग कैसे बदलते हैं। अगर चाहे आगे वाले पहियों से चाहे पीछे वाले पहिए से आवाज़ आती है, खिंचखिनाहट की आवाज़ आती है, मतलब पहियों से आवाज़ आती है तो बैरिंग की समस्या होती है, तो बैरिंग जो है आप जरूर बदलिए। तो आप
आई होप यू गाइस वेरी एंजॉयिंग इन दिस वीडियो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद है प्लीज वीडियो को लाइक करना। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, पास वाली बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना। यह वीडियो कैसा लगा प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताना। तो ठीक गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय।